हेलो एवरीवन चलतु बनैबा आज वाल हैंगिंग। प्रथम गोटे कार्डबोर्ड रे बार्ड ड्रॉ करके काटिदबा। देन कलर पेपर नहीं कि तादेहरे फिदर शेप देके काटिदबा। मुई फिदर शेप सब कलर बनैछि, आपनका हिसाब रे आपण कलर चूज करी बनैबे। सेई शेप को आमे बार्ड दिहरे अटैच करबा ग्लू द्वारा। देखंतु एमती अरेंज करके गोटे परे गोटे कलर लगेबे। आउ हाँ, यहाँ पूरा इजी प्रोसेस, आप जे भी चाहिए बनई पारे। एबे आमे कलर करबा। मु कलर करबा को यूज करिछि रेड कलर और ऑरेंज कलर। आपण माने जदि चाहिए आपण हिसाब रे कलर चूज करी लगे पारिबे। आपण मानको जदि मो वीडियो भल लागुछि ताले प्लीज लाइक शेयर एंड कमेंट करबा को भूलिबेनी। देखंतु हमर बार्ड कलर कंप्लीट हे गले। एबे आमे व्हाइट कलर रे हाइलाइट कर दबा। बार्ड को आउ टिके एनहांस करबा को आमे मिडिल पार्ट रे किछि ड्रॉ कर दबा। मु एई डिजाइन टी बनैछि, आपण मानको केमती लागुछि प्लीज कमेंट माध्यम रे जणैबे। जदि आपण माने मो फेसबुक और इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो करना ताले प्लीज फॉलो कर देबे और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देबे। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो।